हेलो फ्रेंड्स, आज हम बनाने जा रहे हैं ब्रेड और एग का हेल्दी और टेस्टी नाश्ता। इसको बनाने के लिए हमें पहले ब्रेड को इस तरह से थोड़ा सा होल करेंगे ब्रेड में। फिर हम तवे में बटर या देसी घी डालेंगे। मैंने तो देसी घी डाला है, आप चाहो तो बटर डालना। फिर हम एक एक करके ब्रेड को इस तरह लो फ्लेम में इसको इस तरह से रखेंगे। फिर इसमें हम इस तरह से एग डालेंगे। थोड़ा सा फ्लेम को हाई करेंगे। फिर इसमें ये धनिया पाउडर डालेंगे, थोड़ी सी लाल मिर्च अगर आप तेज खाते हो तो ज़्यादा डाल देना, नहीं तो कम ही डालना। भुना हुआ जीरा, काली मिर्च, नमक स्वादानुसार, कटा हुआ प्याज, टमाटर, फिर इसको इस तरह से पलटेंगे। थोड़ा सा लो फ्लेम में ही पकाएं, नहीं तो ये जल जाएगा। थोड़ा सा घी इसमें फिर हम डालेंगे। बहुत ही टेस्टी नाश्ता बनता है। ये हमारा ब्रेड एग बन के तैयार हो गया है। बहुत ही जल्दी बनता है ये और बहुत ही टेस्टी होता है। सॉस डालेंगे। जो बचा हुआ ब्रेड का टुकड़ा जो हमने निकाला था बनाने के लिए, हम इसका भी अच्छा सा टेस्टी नाश्ता बनाएंगे। इसको वेस्ट नहीं करेंगे। इस तरह से इसको मिक्स करेंगे। इसमें ये कटा हुआ प्याज, थोड़ी सी लाल मिर्च, थोड़ा सा जीरा पिसा हुआ, स्वादानुसार नमक इसमें थोड़ा ही डालेंगे क्योंकि ब्रेड में भी थोड़ा सा नमक होता है। और फिर इसमें ये एक अंडा डाल देंगे और इसको अच्छे से ऐसे मिक्स करेंगे।
इसमें आप हरा धनिया या गाजर कुछ भी आप इसमें डाल सकते हैं। वो मेरे पास नहीं है इसलिए मैंने ये सब चीज़ें नहीं डाली हैं। अच्छे से इसको मिक्स करेंगे और फिर घी डालेंगे तवे पे। इसको अच्छे से फैला देंगे। ये बहुत ही टेस्टी बनता है, खाने में बहुत टेस्टी लगता है। इस तरह से हम इसको पलट देंगे। इस तरह से इसको अच्छे से रेडी हो गया। इस तरह से हम इसको इसकी प्लेटिंग करेंगे। ये रेडी हो गया है, बहुत ही टेस्टी है, खा के ज़रूर बताइए।